ये जो तुम टब देख रहे हो ये कोई ऑर्डिनरी टब नहीं है। हाँ, वाटर थोड़ा खराब हो चुका है पर इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसके अंदर जो 1 मंथ के पोलार पैरेट्स के फ्राइज है वो काफी ज्यादा प्यारे हैं। वाटर को मैं थोड़ा तेजी से निकालता हूँ जिससे तुम इन्हें अच्छे से देख सको। और ये रहा तुम्हारे सबर का फल। अगर तुम सोच रहे हो पोलार पैरेट्स की ब्रीडिंग करवा कर सेल करने का तो ये एक बहुत खराब डिसीजन है, क्योंकि पोलार पैरेट्स के फ्राइज गप्पी जैसे जल्दी ग्रो नहीं होते और तुम्हें हर बैच को सेपरेट भी रखना होगा, क्योंकि पोलार पैरेट्स बहुत डोमिनेंट होते हैं। अगर तुम्हें इस टॉपिक के बारे में और जानना है सो कमेंट्स में यस टाइप कर दो। इसका सेकेंड पार्ट हम जरूर लाएंगे।